बलांगीर रे बेआईन कप सिरप कारोबार 4000 बोतल कप सिरप जबत करिछि पुलिस। गोटे मिनी पिकअप भ्यान रे कप सिरप चालाण होता। बलांगीर टाउन थाना पुलिस सूत्रରୁ खबर पाई चढ़ाऊ करने सहित 4000 बोतल कप सिरप जबत करिछि। एसत कारोबार में संपृक्त 6 जन को गिरफ्त करिछि पुलिस। गिरफ्त माने हेले रंजन स्वाई, रमाकांत स्वाई, पद्मनाभ प्रधान, परमेश्वर खरसेल, सुभाषिष बघार और अभिजित साहू। एमानकठारु गोटे बाइक, गोटे मारुति सुजुकी कार, गोटे महिंद्रा पिकअप भ्यान सहित 34,500 टंका जबत करिछि पुलिस। तेज सोनपुर जिलूर बलांगीर दे एक कप सिरप चालाण होता पुलिस सूचना देछि। एथिरे अन्य मानक मध्य संपृक्ति रहिथिबा पुलिस कहिछि। सेमानकु खोजिबा सह कड़ा कार्यानुष्ठान नियाजिबो बोली कहिछन्ते बलांगीर एसपी। जेतेबेले से माने ताको गाड़ी को इंटरवीन कले तो से गाड़ी भीतर अराउंड 4,000 कप सिरप रो बोतल बाहरी चंती। तत्सहित 3टा गाड़ी धरा होती। 6टा लोकन को अरेस्ट भी कराई। 34,000 प्लस किसी ठारो कैश भी रिकवरी होती। एटा गोटे जो इंटर डिस्ट्रिक्ट तांकर ट्रांसपोर्टेशन ये थिला ता भितर आउरी किछि फाइनान्सर आउ जने 2 जनकर ना बाहरी तांको भी हमें ट्रैक रे रखा है।